ब्रक्सेज्म, टीथ ग्राइंडिंग, ये एक बहुत बड़ा कारण है थ्रॉबिंग पेन का। इसमें क्या होता है कि हम लोग को दांत कटकटाने की आदत होती है। सोते वक्त दांत कटकटाते रहते हैं, जागते हैं तब भी दांत कटकटाते रहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि यहाँ का जब जबड़े का जो मसल्स होता है वो स्ट्रेस हो जाता है, जिसके कारण बहुत तेज दर्द होता है। जब हम लोग खाना खाते हैं, बोलते हैं, कुछ भी करते हैं, बोलने में भी बहुत तेज दर्द होने लगता है, क्योंकि दिन भर हम उससे काम ले रहे हैं ना, कटकटाए जा रहे हैं, कटकटाए जा रहे हैं। तो किसी भी कारणवश ये हो सकता है, स्ट्रेस से हो सकता है, आपके खान पान अच्छे नहीं है उसके चलते हो सकता है, टेंशन से हो सकता है, बहुत सारा कारण होता है। तो इसका प्राइमरी इलाज यही है कि आप माउथ गार्ड यूज करें। खुश रहें, मुस्कुराते रहें, रेगुलर डेंटल चेकअप कराते रहें। थैंक यू।